अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आरकुल टेक्निकल। उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। मेरे पास एक पेल्गी रेफ्रिजरेटर आई है जिसकी ना लीकेज का मसला था। तो चेक करने पे उसकी जो चीज़ सामने आई है वो आपके साथ शेयर करता हूं। तो जो उसका ऊपर वाला खाना है कूलिंग वाला, वो और उसके साथ साथ जो उसका इंटरनल है अंदर वाला, वो लीक निकला है। तो वो रिपेयरिंग के करते हुए एक और मसला भी सामने आया है, तो मैं आपके साथ शेयर करता हूं ताकि आपको भी पता चल सके कि ये क्या मसला है और क्यों आया है। तो चले मैं आपको दिखाता हूँ कि पेल्गी रेफ्रिजरेटर कौन सी है। ये है इसका खाना जो मैंने ओपन तरीके से चेंज किया है, ये लीक था। तो देख सकते हैं ये पेल्गी रेफ्रिजरेटर है ग्लास डोर मॉडल में। तो जो इसकी नीचे वाली प्लेट है वो बिल्कुल ठीक थी। ये देख सकते हैं आप, जी इसका लिक्विड आ गया है, चल रही है, बिल्कुल ओके है। ऊपर वाला खाना कूलिंग कर चुका है, लिक्विड आ गया है सारा, ये देखें टोटली लिक्विड आ गया, नीचे लिक्विड आ रहा है। तो चले मैं आपको बताता हूँ कि इसको रिपेयर करते हुए क्या मसला बना था। आप देख सकते हैं इसका इंटरनल भी मैंने चेंज किया है, और ये इसका ओपन टाइप खाना डाला है जो देख सकते हैं। ये कंप्रेसर ब्रैको का लगा हुआ है और 34 सेम है। और ये एम्पेयर भी आप देख सकते हैं, 4.4 है। और ये इसका जो सेक्शन प्रेशर है वो भी आप देख सकते हैं, हेड प्रेशर के 2 पॉइंट पे चल रहा है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि इसको रिपेयर करते दौरान मसला क्या बना था। इसका मैंने इंटरनल 1/8 का पहले जॉइन किया था इसके साथ, इसकी पैप की पैमाइश के मुताबिक। तो R34A की गैस इसमें डाली थी, क्योंकि ब्रैको का कंप्रेसर है R34A में। तो ये R34A की जब गैस डाली थी तो इसको जो फ़िल्टर है इसका वो बहुत ज़्यादा हीटअप हो गया था, साथ कैपरी भी हीटअप हो गई थी, और उसके साथ साथ इसकी जो सेक्शन है वो भी हीटअप हो गई थी। तो फिर मैंने इसका इंटरनल जो है 1/6 का कर दिया, थोड़ा बड़ा कर दिया। उसके साथ साथ मैंने इसमें और जो चेंजिंग की है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। इसमें मैंने जो चेंजिंग की है वो चेंजिंग ये की है कि इसमें मैंने जो R34A की जगह मैंने इसमें गैस R600A डाली है। R34 की जगह इसमें मैंने गैस R600A की डाली है। इसकी वजह से इसका जो कंप्रेसर है देख सकते हैं आप, 4.4 एम्पेयर ले रहा है। और इसका जो हेड प्रेशर है देख सकते हैं आप, 2 पॉइंट पे है। तो माशाल्लाह कूलिंग बेहतरीन कर रही है। अब इसका वो मसला भी हल हो गया है, इसका फ़िल्टर जो है वो भी बेहतरीन है, क्योंकि गैस जो है वो फ़िल्टर से पीछे पीछे तक की जो रेंज है ना वो कवर करती है। फ़िल्टर अब इसका बिल्कुल ओके है, कैपरी भी माशाल्लाह ठीक है, गैस का रिज़ल्ट भी बिल्कुल ठीक है, कोई मसला नहीं कर रही, एम्पेयर भी बिल्कुल ठीक है, कंप्रेसर भी सही चल रहा है। कूलिंग आपके सामने है, कूलिंग मैंने आपको दिखाई है कि कूलिंग देख सकते हैं कि ये ऊपर वाला खाना जो है बिल्कुल ओके हो गया है, और नीचे वाला जो खाना है वो भी तकरीबन हाफ लिक्विड जो है ना वो आना शुरू हो गया है। तो कमेंट करके बताइएगा कि ये जो मैंने R34A की जगह R600A की गैस डाली है क्या ये मैंने सही किया है। और ये भी चीज़ बताइएगा कि जो मेरा इंटरनल था और फिल्टर ड्रायर और कैपरी R34A की वजह से क्यों गर्म हो रही थी। तो बराए मेहरबानी मेरे इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।